मेरे नन्हे दोस्तों, हमारे भाई, हमारी बहनें, आपने एक से बढ़कर एक एक हस्तियों को झेला, मुझे झेल लेंगे विश्वास। आप महानुभावों को नमन करते हुए एक टूटा फूटा गीत सुनाता हूँ। उसके पहले चार लाइन सुनाना चाहूंगा। मेरा एक मित्र बैंक में कर्ज के लिए गया था, उसकी हस्ती के बारे में पता लगाया गया कि धनवान है कि नहीं। भाई वो फिर कर्ज लेने क्यों जाता? मेरे मन में एक बात आई, बादल को कभी बरसते देखा मैंने। मैं जू में भेलपुरी खा रहा था तो देखा सिर्फ सागर पर पानी बरस रहा था और इधर सूखा था। सच्ची बात बताता हूँ, ये कभी मतलब होता हुआ सत्य है। तो उस पर चार लाइन माइक भी तो मेरे जैसा है। नहीं, आपसे ज्यादा काम कर। क्या बात, तो किस लिए आज गरजता बादल, किस लिए आज गरजता बादल, खेत सूखे पर बरसता बादल। ये तो बरसे हैं मगर सागर में, ये तो बरसे हैं मगर सागर में, खूब निभाता बादल। आप बहुत पढ़ने वाले हैं, इसलिए मैं सिर्फ एक गीत छोटा सा आदेश का पालन करता हूँ। दुख से मत घबराना पंछी, दुख से मत घबराना पंछी, ये जग दुख का मेला है, चाहे भीड़ बहुत अंबर पर उड़ना तुझे। एक एल्बम रिलीज हुआ था जिसे अनूप धरोटा साहब ने गाया था, उसमें ये पहला गीत। बहुत दिन के बाद मुझे आज ये कविता मिली, नहीं ढूंढ रहा था, मजबूरी में मैं ये पढ़ने लगा। दुख से मत घबराना पंछी, ये जग दुख का मेला है, चाहे भीड़ बहुत नंबर पर उड़ना तुझे अकेला, चाहे भीड़ बहुत नंबर पर उड़ना तुझे अकेला है। नन्हे कोमल पंख ये तेरे, नन्हे कोमल पंख ये तेरे, और गगन की ये दूरी, बैठ गया तो होगी मन की कैसे अभिलाषा पूरी, बैठ गया तो होगी मन की कैसे अभिलाषा पूरी, सफल वही
होता इस जग में सफल वही होता इस जग में जिसने संकट झेला है, चाहे भीड़ बहुत नंबर पर उड़ना तुझे उड़ना तुझे अकेला। चतुर शिकारी ने रखा है, चतुर शिकारी ने रखा है जाल बिछा कर पग पग पर, चतुर शिकारी ने रखा है जाल बिछा कर पग पग पर, भूल से फंस मत जाना पगले पछताएगा जीवन भर, भूल से फंस मत जाना पगले पछताएगा जीवन भर। लोभ में दाने के मत पड़ना, लोभ में दाने के मत पड़ना, बड़े समझ का खेला है, चाहे भीड़ बहुत अंबर पर उड़ना तुझे अकेला, चाहे भीड़ बहुत अंबर पर उड़ना तुझे अकेला। जीवन का ही नाम दूसरा, जीवन का ही नाम दूसरा, आशा और निराशा है, सुख तो केवल मृग तृष्णा है, दुख इसकी परिभाषा है। जीवन का ही नाम दूसरा, आशा और निराशा है, सुख तो केवल मृग तृष्णा है, दुख इसकी परिभाषा है। सुख सागर की रेत और दुख, सुख सागर की रेत और दुख, बस मिट्टी का ढेला है, चाहे भीड़ बहुत नंबर पर उड़ना तुझे अकेला है। आखिरी बन पड़ रहा हूं गीत का। जब तक सूरज आसमान पर, जब तक सूरज आसमान पर अपने पंख बढ़ाता चल, जब तक सूरज आसमान पर अपने पंख बढ़ाता चल, नीड़ पहुंच जाने के पहले दिवस कहीं ना जाए ढल। मित्रों नीड़ जानते हैं ना, घोषणा थैंक यू। नील पहुंच जाने के पहले महाप्रयाण मृत्यु का प्रतीक है, ये चलने की बारी आती है ना, उसका प्रतीक, उस काल का प्रतीक है ये। जब तक सूरज आसमान पर अपने पंख बढ़ाता चल, नील पहुंच जाने के पहले दिवस कहीं ना जाए ढल, नील पहुंच जाने के पहले दिवस कहीं ना जाए ढल, किसे पता कि उड़ चलने की, किसे पता के उड़ चलने की आगा की कब बेला है, किसे पता के उड़ चलने की आजादी कब बेला है, चाहे भीड़
बहुत अंबर पर उड़ना तुझे अकेला है, दुख से मत घबराइयो पंछी, ये जग दुख का मेला है, चाहे भीड़ बहुत अंबर पर उड़ना तुझे अकेला है, चाहे भीड़ बहुत अंबर पर उड़ना तुझे अकेला है। ऋषि बहुत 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, हमारा सौभाग्य कि आपको सुनने को मिला, बहुत शानदार। एक बात देखो, जब हम सब ऋषि की तारीफ कर रहे हैं तो मैं प्रेरणा देती है सर आपकी, एक बात और मेरे जहन में आई है, एक बात और कह दूं, ये कि ऋषि ने बहुत अच्छा काव्य पाठ किया, छायावाद का उत्कृष्ट नमूना हो जाएगा इस गीत को, लेकिन जो नए साथी हैं जिनको मालूम है कि अभी कहीं सफर की शुरुआत है, कहीं कुछ कमी है, डरिएगा मत, इन रचना का भी सिर्फ डरिएगा भी मत, हौसला बढ़ा दिया आपने, आपकी बात पे ताली देना, क्योंकि शुरुआत इन्होंने भी कहीं ना कहीं से की थी, क्या बात है, अपने अंदर के गीतकार को, अपने अंदर के शायर को, अपने अंदर की उस शख्सियत को अटेंड प्रॉपर वे में किया, इसलिए यहाँ तक पहुँच गए, इसका मतलब जाहिर सी बात है कि हम भी